हेलो एवरीवन, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे आप लोग। तो आज एक फ़ोन आया हुआ, ये डेट अवस्था में आया हुआ है। तो बेसिकली डेट फ़ोन ही माना जाता है, इसमें ये डेट ही आया हुआ। तो खोल के देख रहा हूँ, इसमें ये जो कनेक्टर वगैरह जो है वो डैमेज नज़र आ रहा है। तो पहले इसको सही करके देखते हैं, उसके बाद फ़ोन चालू होता है कि नहीं। उसके बाद दूसरा प्रोसेस करेंगे हम, तो आगे स्टेप लेंगे। पहले जो सिंपल है, जो दिखाई दे रहा है, उससे हम क्या करते हैं, सफाई वगैरह करके काम करके देखते हैं पहले इससे होता है कि नहीं होता है। दूसरा स्टेप लेंगे हम, कंटिन्यू करते रहिए, तो आगे पता चलेगा आपको भी। ये देखिए, पूरा क्लियर कर दिया हमने, इसको वॉश करके या क्लीन करके पूरा एकदम चमका दिया। अभी हो गया फ़ोन खोलने का लायक जैसा हो गया हुआ। तो थोड़ा बोर्ड का भी सफाई कर लेंगे थोड़ा और। उसके बाद हम कनेक्ट करके देखते हैं होता है कि नहीं। देखिए, हम कनेक्ट करके देखते हैं। जी लग गया। तो बाद से कनेक्ट करते हैं इसमें। फुल वीडियो तो नहीं होता है, मतलब फास्ट फॉरवर्डिंग करना पड़ता है, क्योंकि ये वीडियो लंबा हो जाता है तो बोर हो जाओगे आप लोग। किसी शॉर्ट में दिखाने का कोशिश करूँगा। अगर आपको फुल वीडियो चाहिए तो कमेंट करना, जैसा करता हूँ वैसा सेम ओरिजिनल वे अपलोड कर दूँगा। ये देखिए, हमारा फ़ोन चालू हो गया हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगे। प्लीज़ लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, लाइक शेयर फॉलो जो भी है कर देने हैं अपना छोटा वैसा उसका। ये हमने मल्टीमीटर, जो डिजिटल मल्टीमीटर होता है ना, जो सस्ते दाम वाला, इसको हमने कोशिश की कि आई चार्जर में कन्वर्ट किए। तो इसमें मतलब ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है आई चार्जर से, मतलब 5% तक मतलब डिफरेंट है, बाकी सब कुछ सेम ही है। तो हमारे इधर तो आई चार्जर वगैरह चलाना मतलब बेसिकली कारण ही नहीं है, हम इन्वर्टर लेके करते हैं, तो इसलिए इसको जुगाड़ से आई चार्जर बनाया। अगर आपका इसका वीडियो चाहिए तो चैनल पर विज़िट करना, आपको मिल जाएगा आई चार्जर कैसे बनाते हैं मल्टीमीटर से।